बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे चैनल मलिका के जहाँ में आपका वेलकम है। दोस्तों, कई साल से हमें कोरोना का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें सूखी खांसी या गीली खांसी काफ़ी हद तक लोगों को हुई है। लोग काफ़ी परेशान रहे हैं सूखी खांसी और गीली खांसी से। इसकी तकलीफ़ जिस किसी को होती है वही इसकी तकलीफ़ के बारे में जान सकता है। इसके लिए बहुत अच्छा नुस्खा है। अल्लाह ताला सभी पर अपना रहमो करम बनाए रखे, आमीन। इस नुस्खे में 100 ग्राम अलसी लेनी है और 2 लीटर पानी में इतना उबालना है कि पानी आधा रह जाए। पानी आधा रह जाने पर गैस बंद कर दें और पानी को छानकर ठंडा कर लें और इसमें बूरा 50 ग्राम बूरा लेकर इस पानी में मिलाना है और ठंडा होने पर शीशी में भर के रख लेना है और दिन में 3 से 4 बार 1-1 चम्मच लेना है। इंशाअल्लाह सूखी खांसी हो या गीली खांसी हो, दोनों में काफ़ी आराम आएगा। शुक्रिया।